हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत। और आज का वीडियो का टॉपिक बाकी वीडियो के टॉपिक से बिल्कुल अलग है, क्योंकि आज मैं आप सभी को बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ सिखाने वाला हूँ जो बहुत जन नहीं कर पाते हैं और फिर उनके कमेंट्स के सेक्शन पर बैड कमेंट्स आने लगते हैं। उसके कारण चैनल की डिप्रीविएशन शुरू हो जाती है। तो वो नहीं हो, इसलिए मैं वो उसके अल्टरनेटिव के लिए मैं आप सभी को बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ सिखाऊंगा। आज का वीडियो का ट्यूटोरियल ये है कि जब आप कोई भी वीडियो बनाते हैं, ठीक है ना, नॉर्मल एक वीडियो, चलो भूल जाइए स्क्रीन रिकॉर्डिंग, नॉर्मल एक आपने डांस का वीडियो बनाया, तो आपने किसी को फ्रेंड्स को सेंड कर दिया, तो उस डांस के वीडियो में पीछे से भी आवाज़ आ रहा है, 2-3 लोगों के चिल्लाने की भी आवाज़ आ रही है। तो उससे क्या होता है कि जो मतलब जिस चीज़ में आपका फोकस है उससे फोकस हटकर बाकी चीज़ों में फोकस हो जाता है, तो उससे फिर वीडियो देखने की मज़ा नहीं आती। उस केस में क्या कर सकते हैं? उस केस में हम ये कर सकते हैं कि जो पीछे की जो बैकग्राउंड नॉइज़ है उसको हम हटा सकते हैं। तो आप लोग सोचेंगे कि लैपटॉप में तो कई ऑप्शंस होते हैं, पर मोबाइल में कैसे हटा? देखो गाइस, मैंने हमेशा से अपने टेकी वीडियोस में यही कहा है कि जो मोबाइल और लैपटॉप जो मतलब जो डेवलपर्स होते हैं, वो लोग जब कोई चीज़ बनाते हैं ना, तो उसके ऑल्टरनेटिव्स भी बनाते हैं। वो लोग खाली एक चीज़ नहीं बनाते। अब जब मोबाइल का पहला इन्वेंशन हुआ था, जो टच स्क्रीन फ़ोन है ना, टच स्क्रीन फ़ोन जब आप देख सकते हो, तो इसमें खाली एक स्क्रीन और ये 3 नोटिफिकेशन नेविगेशन बटन्स नहीं दे दी। इसमें कई तरह की चीज़ दी गई थी। कैमरा दी गई थी, फ़ोन करने की ऑप्शन दी गई थी। हाँ, उस हद तक प्ले स्टोर नहीं आई थी, भले ही अलग बात है, ये तो अभी ये सब तो मॉडर्न ऐप्स है, पर बेसिक ऐप्स दे दी गई थी, क्योंकि वो लोग को पता था कि एक स्मार्टफोन में एक आदमी बहुत कुछ करेगा, खाली फ़ोन नहीं करेगा। जब हम कोई नया फ़ोन खरीदते हैं तो हम कहीं उसका स्क्रीन या फिर ये स्लिम और थिन जो हम बोलते हैं, या फिर मतलब उसका जो फ्रेम रेट है, वो सब हम लोग खाली नहीं देखते हैं, हम लोग बहुत कुछ में गौर करते हैं। कैमरा, उसमें गेम खेलने पर हीटिंग और कूलिंग, क्या मतलब जो क्राइटेरिया होती है अलग अलग, बेसिकली मैं वही बोल, वो जो डेवलपर्स होते हैं सब कुछ डेवलप करते हैं। एक ऐसी बहुत अनोखी चीज़ उन्होंने डेवलप किया, वो है प्ले स्टोर, जो मुझे बहुत अच्छी लगती है। प्ले स्टोर में आप देखोगे आपको हजारों चीज़ के ऑप्शन मिलते हैं, गेम्स से लेकर, बुक्स से लेकर, फॉर किड्स, फॉर इवेंट्स, प्रीमियम, सब कुछ इसमें। पर आपको जानी है और आपको लिखनी है नॉइज़ रिमूवल, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको मतलब मैं भी इसको डाउनलोड करके अभी मैं जो मतलब मैं अपना ये वीडियो जब पब्लिश करूँगा तो उसमें आप देखोगे मेरे पीछे से एकदम भी नॉइज़ नहीं आ रहा, वो मैं उसी ऐप से हटा के हटा, इसलिए यहाँ पे लिखी हुई, क्योंकि मैंने भी डाउनलोड किया, तभी तो मैं आप सभी को बता रहा हूँ। इसमें छुपाने का तो कोई चीज़ नहीं। बैकग्राउंड वॉइस रिमूवर में जाना आप सभी को। इसमें जाने के बाद आपको जाना है नॉइज़ रिडक्शन रिमूव बैकग्राउंड। ये मेरे फ़ोन में तो तीसरे में आई भी है, आप जैसी टाइप करोगे आप चौथे या फिर 5वें में आ जाएगी। वन ऑफ द बेस्ट नॉइज़ रिमूवर। इसमें क्लिक करनी है और सिंपली इंस्टॉल का बटन प्रेस करके आपको इसको इंस्टॉल कर देनी है। और अनइंस्टॉल करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर खोल के इसको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे तो ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है, तो इसमें अनइंस्टॉल ओपन की ऑप्शन दिखाई है। चलिए यहीं से ओपन कर लेते हैं। चलिए मैंने इसको ओपन कर लिया। अभी ओपन होने पर टाइम नहीं लेती है, बस जब कन्वर्ट करते हो ना आप नॉर्मल वीडियो को एक बेसिक नॉर्मल वीडियो को एक स्टैंडर्ड वीडियो पर, जिसमें बैकग्राउंड नॉइज़ एकदम भी नहीं, तब ये थोड़ी टाइम लेती है। चलो वो भी देख लेते हैं। हालांकि मैंने एक सैम्पल पीस बनाया हुआ है वीडियो का। मुझे हटानी है ऑडियो नहीं तो वीडियो, तो मुझे वीडियो से नॉइज़ हटानी है। तो ये मैंने एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो बनाया है। ये वॉइस वीडियो नॉइज़ रिड्यूसिंग प्रोसेस स्टार्ट। अब देखिए ये हो भी गई। अब डिपेंड करती है वीडियो के साइज़ के ऊपर। ये वीडियो बहुत छोटी थी इसलिए, तो ध्यान से सुनेगा। अभी ये मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, अभी जो वीडियो मैंने मतलब ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो बनाया था एग्जाम्पल, उसका भी आवाज़ आएगा। अभी चलिए उस वीडियो का ओरिजिनल आवाज़। हेलो गाइस, आज मैं इस ट्यूटोरियल में आपसे पीछे कितना आवाज़ आ रहा है, मैं अपने फ़ोन पर नॉइज़ रिडक्शन रिमूव बैकग्राउंड के हेल्प से कैसे पीछे के बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव करता हूँ यूट्यूब वीडियोस में। तो आइए सीखते हैं। ये हो गया ओरिजिनल वॉइस, ठीक है। अब सुनते हैं नॉइज़लेस। देखिए आपको मैं एक एक चीज़ दिखा रहा हूँ, ये आप फिर बाद में बोलिएगा मित कि वो निश्चय मित्तल तो बस ऐप का नाम बता दिया, हो गया उसका काम खत्म। तो आपको सब चीज़ मैं एक एक चीज़ दिखा रहा हूँ, जैसे एक पिक्चर जब चैप्टर पर आता है तो एक एक चीज़ बताता है। अब ये नॉइज़लेस, ठीक है, ये मतलब नया फ्रेश जो इस ऐप ने
किया है, जो इसे आपने कन्वर्ट किया। हेलो गाइस, आज मैं इस ट्यूटोरियल में आपको सिखाने वाला हूँ कि मैं अपने फ़ोन पर नॉइज़ रिडक्शन रिमूव बैकग्राउंड के हेल्प से कैसे पीछे के बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव करता हूँ अपने यूट्यूब वीडियोस में। तो आइए सीखते हैं। तो गाइस, आपने देखा ही होगा इसमें कितना फ़र्क है। माय गॉड, मैं भी देख के चौंक गया। पहले तो मुझे लगा कि हल्का फुल्का कोई भी आवाज़ आएगा, मतलब कभी कभी होता है कि अब देखो कोई सिस्टम में डिफ़ॉल्ट हो जाता है, और अभी तो सुन के और अच्छा लग रहा है क्योंकि इसके रिसेंटली मैंने एक वीडियो डाला था, तो जैसे उसमें काफ़ी आवाज़ आई। उस वीडियो में भी इसने बहुत अच्छा काम किया था, वो भी मैंने मोबाइल से ही डाला था। मतलब मैं अपना टेक चैनल के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, और कोई ऐसी अदर वीडियोस। गाइस, आई होप आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया होगा, आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। मैंने एक एक चीज़ आपको डिस्क्राइब किया कैसे क्या यूज़ करते हैं। प्लीज़ डू लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ऑन द वीडियो। और यार गाइस, जैसे अभी तक आप सभी ने सब्सक्राइब करते आप आ रहे हैं, वैसे सब्सक्राइब करते जाइए और निश्चय मित्तल यानी कि टेक नो योर नॉलेज के चैनल को या फिर फैमिली को आप बोल सकते हैं और आगे तक पहुंचाने की कोशिश करें। चिंता मत करिए गाइस, अभी मैं थोड़ा बिजी हो जाऊंगा, इसलिए मैं ये शॉर्ट वीडियोस बना रहा हूँ। और आप एकदम ही चिंता मत कीजिए, वैसे ही मेरा काम ख़त्म होगा वैसे ही मैं पूरा वीडियोस का भंडार ले लैपटॉप, मोबाइल सब है। और बस आप सभी का सपोर्ट चाहिए मुझे, जो मुझे मिल रही है अभी तक में, और यही सपोर्ट मुझे आगे भी चाहिए। देखो, व्यूज़ तो मुझे अच्छी मिल रही है और जितनी मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर आप गेमिंग चैनल और टेक चैनल को कंपेयर करें तो ऑब्वियसली गेमिंग चैनल में व्यूज़ आते हैं, और अब टेक चैनल है तो टेक चैनल में सबसे ज़्यादा व्यूज़ आती है अनबॉक्सिंग वीडियोज़ में। अनबॉक्सिंग वीडियोज़ भी मैं और बनाऊँगा, चिंता मत कीजिए। पर एक बार मेरा ये काम ख़त्म हो जाए तो मैं ज़रूर आप सभी के लिए और वीडियोस लाऊं। ओके गाइस, चलिए आज के लिए इतना ही। बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।